नमस्कार मित्रांनो आज आपण इकडं ज ज बुलढाणा जिल्ह्यातील घाटाखालच्या एका म्हणून जावे डोंगरातून एक रस्ता सापडला रणिंगला आपलं मनातून तुम्ही सांगितलं एका जणांनी आपण या रस्त्याने जाते आम्ही तुम्हाला पुढचा हिंदीत मी ते पण थोडं प्रयत्न केले हिंदी बोलायचा तर समजून घ्यावे आणि आपण नाण्याच्या आजारावर पाणी काढण्याचा यावर आपलं आहे आपल्या चॅनलवर सबस्क्राईब लाईक आणि शेअर करा आपल्या चॅनलला जेणेकरून नवीन नवीन व्हिडिओ तुमच्यापर्यंत आपले येतील आता हे बघा हे डोंगराच्या रस्त्याने आपण जाते डोंगर थोडंफार पुढं रस्ता जरा अवघड आहे कारण हा इथपर्यंत चांगला आणि पुढे गेल्यानंतर थोडा खराब रस्ता लागणार आहे आपल्याला तोही दाखवतो तुम्हाला मी तुम्हाला त्या डोंगराचं थोडंफार म्हणजे आपण जातोय तर ते तुम्हाला मी हिंदीत तुम्हाला तसं ऐकायला भेटेल आणि चांगला थोडं एकटा असल्या कारणाने भीतीही वाटत होती खूप भीती वाटते मित्रांनो ज्यावेळेस माणूस एकटा असतो ना त्यावेळेस समस्त माणसाला की किती भीती असते जंगलात एकट्या माणसाला मारा आता निद्या जंगलान झाला पूर्ण डोंगर गायबाऱ्या नव्हती गुन्हाळ्याला काट्यात आली आणि एका गावात उन्हाळा होता पाणी पडल्याचा आपण ते चाललो आणि जेम तेम थवा म्हणण्या पाणी पाणी पडल्याच्या हिरवाई झाली जंगल पण हिरवं झालं तुम्ही बघू शकता आता एक nafasnya lebih terkendali dan video ya है भाई ये जंगल में इसका रास्ता निकल रहा है अभी मैप के वजह से हम इधर से जा रहे हैं लेकिन अभी जाना किधर है ये तो पता नहीं लेकिन इतना गंदा जंगल में से हम निकल रहे हैं अभी हमारी तो थोड़ी पार मटर भी रही है क्योंकि हम अकेले हैं साथ में कोई नहीं है मेरे और ये जब आगे अभी जंगल लग रहा है अंदर से रास्ता भी अच्छा नहीं है ये अपना खड़ी करम किया रास्ता है ये रास्ते रस्ते से जा रहे हैं थोड़ा अभी डर तो लग रहा है लेकिन क्या करेंगे जाना तो पड़ेगा शायद कुछ ना मिले और अपने को ये फॉरेस्ट घूमने को थोड़ा अच्छा भी लग रहा है अंडर भी लग रहा है दोनों भी हो रहा है हम यहाँ ये रास्ते से अभी मतलब नहीं जा रहे इसके लिए थोड़ा डर लग रहा है सामने मालूम नहीं गाड़ी की तरफ जा रही है तो थोड़ा अभी हम ये रास्ते की वजह से गाड़ी डाला लेकिन थोड़ा क्या हुआ यहाँ पे अभी ये गिट्टी का रास्ता है थोड़ा गाड़ी धीरे लेना पड़ेगा हाँ अभी ये जो रास्ता है आ, बड़ा गाड़ी के वास्ते तो अच्छा नहीं है बड़ी गाड़ी वो पूरी तरह से चलती नहीं इधर से क्योंकि ये रास्ता थोड़ा खबर तो बड़े टू व्हीलर के लिए तो अच्छा रास्ता हाँ कहेंगे लेकिन बारिश गिरने की वजह से गाड़ी भी नहीं चलेगी अभी तो अभी चुका है इसके लिए गाड़ी अच्छा चल रहा है अब थोड़ा ऊपर चढ़ रहे हैं गाड़ी चढ़ रही है ऊपर जाएंगे बाद में क्या मालूम सामने का ऐसा रास्ता है तो अभी तुमको हम दिखा रहे हैं देखो अब रास्ता देखो हम अभी बाहर से ऊपर चल रहे हैं साइड में अभी ऊपर अपन आ गए गेट उन्दर पे आ गए अपन ऊपर और भी ऊपर जा रहे हैं अपन ऊपर सर के एक पंची थोड़ा डरावना रास्ता है आ, ये जो रास्ता है आ, अकेले आदमी के लिए तो अच्छा नहीं रात को तो अभी हम कहते हैं कि रात के टाइम में आना भी अच्छा नहीं अगर दो जने भी हुए वो भी अच्छा नहीं है क्योंकि ये जो रास्ता है इधर अगर रात को गाड़ी गुम हुई वगैरह कुछ हुआ तो बंद गिन गिर गई तो कैसा पहाड़ है ना अनि रास्ता भी अच्छा नहीं इसके वजह से हम बोल रहे हैं रात के टाइम रास्ता अच्छा नहीं है अपन अभी जा रहे रस्ते रस्ते में गाड़ी कहाँ पे निकल दी हमने कोई मालूम नहीं ये देखो अभी पहाड़ बहुत बड़ा पहाड़ है ऊपर ऊपर ही जा रहे हैं हम थोड़ा तो थो डर वैसा लग ही रहा है लेकिन क्या करें जाना तो पड़ेगा देख अभी अपन गाड़ी मतलब मेरे जेब में मोबाइल डाला हुआ है मैंने इसके वास्ते वो क्लियर नहीं दिख पाएगा आपको जो भी दिखा वो दिख दिख जाएगा क्योंकि अभी ये रास्ता ऐसा नहीं है एक हाथ छोड़ के गाड़ी चलाऊ ऐसा कुछ नहीं गाड़ी भी रुक नहीं सकते क्योंकि ये जो जानगंगा बरन का फॉरेस्ट है इसमें से हम गुजर रहे हैं यह का है लेकिन अपन एग्जिट पॉइंट नहीं मालूम अपने को अपन पे ये देखो आप देख सकते हैं ये देखो साइड में डोंगर कितना बड़ा है अभी थोड़ा रस्ता अच्छा लगा अच्छा मतलब इतना भी अच्छा नहीं है ये देखो लेकिन तुमको मैं दिखा रहा अभी अपन टेकरे में इधर भी एक पहाड़ का एक ये और इधर ही पहाड़ी से कहा लगता है अभी पहाड़ गए गाड़ी तो चला तो रही है जल तो रही है कटोद चालूस रखेंगे अपन पूरा का पूरा कितने तो पहाड़ कब तक चलता है तू यहाँ से समय अभी भी अपने को एक भी गाड़ी नहीं लगी मतलब तो तो थोड़ा थो सावधानी से गाड़ी चलाना पड़ेगा और धीरे धीरे भी चलाना पड़ेगा क्योंकि ज्यादा देर जोर से भी चला तो गिट्टी से गिट्टी पे अपने गाड़ी का टायर स्लिप मार सकता है तो थोड़ा रास्ता अच्छा नहीं ना इसके वजह से बोल रहे हैं हम अभी उधर कितना किलोमीटर है ये तो नहीं बता सकते आप ये कितना अभी तो गाड़ी तो अपना चालू है तो इधर लेके जा रहा है ये भी मालूम नहीं मैं डाला हुआ रहता है आगे तो जा रहे हैं तो अबे हम दुआ करते हैं कि आप मेरे गाड़ी बंद ना गिरे और टायर ना पंक्चर हो जाए अगर टायर पंचर हो गया तो मुझे इधर ही लटकना पड़ेगा और बंद गिर तो भी लटकना पड़ेगा इसके लिए हम दुआ करते हैं कि वैसा तो कुछ यहाँ पे अपने मेरे साथ होने नहीं चाहिए हम वैसा हो भी नहीं सकता क्योंकि अपना बाड़ा पास साफ है चलो ध्यान दिया है ये गिट्टी के रस्ते से गाड़ी चला रहा हमें तो थोड़ा रास्ता अच्छा नहीं और ये हिंदुस्तान तो एरिया है इसके लिए तो ये तो बोल नहीं सकते कितना ये जो अकेला अकेला रहता है, है। उसको तो पता चलता है कैसा है क्या है तो अभी सीधा किधर निकलने वाले है। ये तो नहीं मालूम रास्ता एक सफारी के लिए तो बहुत अच्छा है अरे वो पंछी जे हुआ तो थोड़ा डर लगा से जाना तो पड़ेगा जंगल सफारी के लिए तो बहुत अच्छा है वो बड़ा गाड़ी चाहिए क्योंकि अपने टू व्हीलर से टू व्हीलर में रात चलते लेकिन थोड़ा ज्यादा लगेगा चार पाँच गाड़ी छः गाड़ी मतलब एक गाड़ी में दो दो जने दस बारह जनता तो अच्छा रेट रहेगा ट्रिप ये अकेला रहेगा तो डर तो ज्यादा लगेगा क्योंकि अकेला आदमी को डर ज्यादा लगता है जंगल में अपन बोल नहीं सकते ना कौन सा जानवर है कौन सा नहीं जानवर के वास्ते मैं पैसा तो जंगल आ, कौन सा भी सफारी में जंगल रहा घूमने के लिए अच्छा ही रहता है आ, नया नया जंगल देखने को मिलता है इसके लिए बोल रहे हैं हम हिसाब से अभी तो तुम्हें नया जा रहा मैं रोज नहीं जा सकता तो उसके लिए मैं वो भी नहीं कह सकता है कि मेरे हिसाब से अभी अपना थोड़ा ये हुआ अपना क्या बोलते उसको थोड़ा भीड़ आ गया मुझे क्योंकि सामने से गाड़ी आ रही है वो तो बहुत अच्छा लगता सुकून मिला अभी मेरे को बहुत सुकून मिला क्योंकि मैं बहुत डरा हुआ था ये जंगल थोड़ा ऐसा है मालूम गाँव कितने किलोमीटर अंतर है तुम थोड़ा तो अच्छा लगा लेकिन उसका चेहरा देख के ऐसा लगा है वो भी डर रहा है शायद तो तो गांव की जाए सीधा जानते भी अभी निकल गया हम अच्छा तो नहीं था हाँ अभी याद है गाड़ी खड़ा है कहा मुझे लगता है शायद थोड़ा नज़दीक आया है अभी तो अपन लोकल से चल रहा पता नहीं सकता ये क्या है कुछ तो तो है इधर कुछ तो कुछ है कितना है शायद हाँ लगी है इधर अभी जंगल बाकी है लगता है कि इधर अभी मुझे डरने का कोई जरूरत नहीं क्योंकि साइड में से खेत लगा अपने को एक अभी और जंगल लगा है फिर से मतलब वो गया पीछे वो एक ही था देखो भैया हाँ वहाँ पर बाहर नहीं कर रहे शायद ही नंबर में से अभी मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है देखना पड़ेगा नहीं निकल रहे हैं तो चलो जान निकले के निकले, से निकले और मेरा देखो अच्छा। रास्ता लग गया, तो के रास्ता तरफ जाने वाला को भी थोड़ा अच्छा लगने लगा रास्ते चलो थैंक यू तो, तो, क्या तामा। तामा।

धन्यवाद के यो निगरा न दिस त दुकालिलो मिलो दाद सट गनदु म आतिरला आपले ते हो चांगला यु जे हा लवकर फिरे रब्बा प्रे

পা <laughs>

मोबाइल है डायल करा yeah. म्हणून दोन ते आठ द्या ना तर नाही तर लिहिलं तुमचं नाव बा सांगा बरं 70 70 230 70 230 तेने दो 70 230 सत्तर दोनशे तीस एकशे एकशे चाळीस एकशे चाळीस रुपये सुरू जे पहिला पाणी लागेल सत्तर सत्तर ते चाळीस दोनशे तीस दोनशे तीनशे नव्वद साडेचारशे